बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद जैन और आप देख रहे हैं देवल शरीफ ऑटोज़ यूट्यूब चैनल। तो आज ये बाइक है हमारे पास, ये चाइना की बाइक है लेकिन इसको 2019 मॉडल 70 के टैंकी टॉप पे डले हुए हैं। तो लेकिन मैं टैंकी टॉप पे से कोई तलक नहीं है, लेकिन इसकी टाइमिंग चेन की जो आवाज़ है इसको सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। तो इसकी आवाज़ चेक करवाता हूँ आपको कितनी गंदी आवाज़ आ रही है इसमें से। इसके सिलेंसर का मसला भी है लेकिन इसके टाइमिंग चेन की आवाज़ भी आ रही है, तो हम इसकी टाइमिंग चेन को चेंज करेंगे। तो टाइमिंग चेन के अलावा जो भी प्रॉब्लम होगा सबसे पहले इसका हमने ऑयल चेक करना है, ताकि जो कि इसका ऑयल मेन सबसे बेस्ट चीज़ ये है कि अपने ऑयल चेक करना है। तो ऑयल के बाद हम फिर टाइमिंग चेन खोलेंगे। तो ऑयल की कंडीशन फ़िलहाल चेक करते हैं। तो ऑयल बिल्कुल ज़बरदस्त अभी नया खड़ा है। तो हमने अभी इसको टाइमिंग चैन वाली जगह खोलें, टाइमिंग चैन खोलें। तो टाइमिंग चैन खोल के आपको चेक करवाते हैं क्या प्रॉब्लम है उस साइड में। तो लें जी, अभी अब खोलते हैं। गोल टिक्की को हमने खोल लिया है, साइड टिक्की जो गोल वाली होती है वो हमने खोल लिया। उसके बाद हम सबसे पहले पंप रॉड चेक करेंगे, शायद इसमें पंप रॉड में प्रॉब्लम हो सकता है। अक्सर यहाँ से प्रॉब्लम होता है तो फिर भी आवाज़ आती है यहाँ पे। तो मैं सबसे पहले अब मेरे पंप रॉड खोल के चेक करना है। उसके बाद अभी मैग्नेट टॉप भी खोलते हैं साथ लगे लगे हाथों। तो फिर आपको अभी वो मैं खोल के बाद में चेक करवाता हूँ आपको। मैं नीचे वाला स्प्रिंग पंप रॉड वाला सिस्टम बाद में चेक करवाऊँगा आपको। पहले हम मैग्नेट खोलते हैं क्योंकि मैंने वो चेक किया, वो ठीक है। तो उसमें कोई प्रॉब्लम होगा तो वो भी आपको गाइड करूँगा क्या मसला हो सकता है यहाँ पे। तो हमने अभी शिकंजा लिया था मैग्नेट, उसके बाद 14 की गोटी ली थी सेट वाली एल वाली, और इसके साथ पेचकस लेके तो चोट लगाई हमने। तो फिर मैग्नेट आ गया बाहर। तो सबसे पहले जो चैसी वाले नट है आपने इसको चोट लगानी है ताकि ये आसानी से खुल जाए। अक्सर ये होता है कि ज़ोर लगाते रहे तो फिर खुलता नहीं है। हमने ब्रेक टिप ली है मोटी टिप ली है 4 मुँह वाली। तो इसके साथ हम खोलेंगे इसको नट को। तो बाद में पेचकस लेके हमने खोल के तो फिर हम इसको चैसी को निकालेंगे बाहर। तो अभी तक जिस भाई ने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दें और दोस्तों के साथ शेयर कर दें। हमारी चैसी एक मुंह वाले पेचकस की मदद से रिमूव हो गई है। तो अभी टाइमिंग चैन में कितनी प्ले है, कितनी लूजनेस है इसमें। तो इसका पंप राड अभी निकाला है बाहर आपके सामने। तो पंप राड निकाल के आपको चेक करवाते हैं इसमें कोई प्रॉब्लम वगैरह तो नहीं है। उसके अलावा यहाँ पे और कोई मसला नहीं है, सिर्फ इसके रूले का प्रॉब्लम है मेरे ख्याल में। रूला इसका खोल के निकालते हैं बाहर, बड़ा रूला मेरे ख्याल में ख़राब है। तो सबसे पहले 9 की गोटी ली हमने, और आगे वाले जो नट है टाइमिंग चैन गरारी के वो हमने लूज़ किए हैं। 9 नंबर के नट होते हैं, तो उसको लूज़ करके हम इस पेचकस की मदद से गरारी को बाहर निकालेंगे। तो आगे से हो गया बाहर, सारा खुल गया आगे से। तो अभी रूले का नट खोलते हैं, बड़े रूले का। और इसकी एक मिनट, केम में प्ले भी है, काफ़ी प्ले है केम में। तो हमने केम को यार अगर आवाज़ सही हो जाए ठीक है, नहीं तो फिर हम केम वाला सीन भी बाद में करेंगे। तो अभी 10 की गोटी लेते हैं और इसका खोलते हैं रूले वाला नट। और दूसरी गोटी स्लिप थी इसलिए मैंने निकाल दिया। ये देखें बड़ा रूला है जो है, काफ़ी सारा रगड़ा पड़ा है। और टाइमिंग चैन भी आपको चेक करवाता हूँ, इसको मैं क्या प्रॉब्लम है, किस वजह से ये ख़त्म होती है, क्या निशानी है ख़त्म होने की, वो भी बताता हूँ अभी। तो आपने कपड़े या किसी चीज़ से पकड़ लेना है और टाइमिंग चैन को आगे पीछे की तरफ मूव करना है। आगे पीछे अगर यहाँ पे प्ले आ जाए समझो इसकी टाइमिंग चैन की घड़ियाँ घस चुकी हैं जिस तरह चैन की होती हैं। ये देखें आगे पीछे वर्क कर रही हैं तो ये प्ले है इसमें। तो समझो टाइमिंग चैन ख़त्म है। अगर ऐसी प्ले ना हो तो समझो टाइमिंग चैन ठीक है आपकी। हमने टाइमिंग चैन यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे, नहीं डालेंगे टाइमिंग चैन, और रूले भी नहीं डालेंगे। उसके अलावा इसमें कोई और चीज़ होगी तो वो भी डाल देंगे, लेकिन फ़िलहाल अभी कोई और चीज़ हमें नज़र नहीं आई। तो हमने इसकी चैसी सील और रिंग भी चेंज करना साथ लगे। तो आपने टाइमिंग चैन डालनी है तो आगे वाली साइड से डालनी है। आगे वाली साइड से डालने का फ़ायदा ये है कि आपको कोई तार वाला झंझट नहीं करना पड़ता। तो इजीली आप आगे से घुमा पीछे फेंकेंगे, मतलब आगे से पीछे की तरफ गिराएंगे टाइमिंग चैन को, और ऑयल पंप वाली गिराई को हल्का सा पीछे की तरफ घुमाएंगे तो टाइमिंग चैन आ जाएगी बाहर। तो अभी बड़ा रूला जो है हमने वो भी नया डाला है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम आपको प्रॉपर बताएंगे कि हमने कौन सी कंपनी का सामान डाला है। ये वो मैं इसमें हाईलाइट नहीं करता, तो यार बस इसकी भी रीज़न है एक, मैं वो आपको बता नहीं सकता। तो लेकिन फिर अभी लगा के आपने रूला डाल दिया। रूला का नट आपने ध्यान से लगाना है कि आगे पीछे ना हो जाए। अगर आगे पीछे होगा तो टाइमिंग चैन की आवाज़ ख़त्म नहीं होगी। तो आपने बिल्कुल परफेक्ट तरीके से चेक करना है। चेक करके इसको लगाने के बाद आपने फिर इसको चैसी को फिट करना है। तो अभी पंप राड चेक करते हैं। पंप राड चेक करने का आपको तरीका बताता हूँ। जो टाइमिंग पंप है इसको चेक करने का तरीका क्या है, मैंने एक पिछली वीडियो में भी बताया था कि आपने यहाँ पे गोली वाली साइड है ऊपर करके उसमें पेट्रोल डालना है। अगर पेट्रोल निकल जाए ऊपर से
समझो कि आपका पंप ख़त्म है, पंप जो टाइमिंग पंप है वो ख़त्म है। अगर पेट्रोल निकल जाए ख़त्म है, अगर खड़ा रहे ऊपर तो समझो ऑयल पंप वो जो सॉरी ऑयल पंप बोल दिया मैंने, जो आपका टाइमिंग पंप है वो बिल्कुल ज़बरदस्त है। तो उसके अलावा अभी इसको फिट करने की बारी है। जो उसके ऊपर रबड़ थी वो रबड़ भी हमने लगा ली है। तो लगाने के बाद हमने स्प्रिंग लगाया है। इसमें स्प्रिंग लगाने के बाद इसको फिट करते हैं। इसमें थोड़ा सा रीज़न है वो मैं आपको चेक करवाता हूँ, शायद इससे सही हो जाए। लेकिन हम इसको स्टार्ट करने के बाद फिर आपको दिखाऊंगा कि क्या क्या सीन बना है, आवाज़ अच्छी बनी है कि नहीं। वो मैं चेक करके आपको जो भी इसमें स्टेप होगा वो आपको गाइड करूँगा, ताकि इसमें कोई प्रॉब्लम ना बने। और आप भी अगर टाइमिंग चैन डालते हैं तो आपको भी कोई प्रॉब्लम ना आए, तो फेस करने का मसला होगा। तो अभी इसका टाइमिंग सेट करने का तरीका ये है कि ये सामने टी है, तो टी को आपने सीधा कर लेना, वहाँ पे आपने देख लिया होगा। तो आपने फिर टाइमिंग चैन ऊपर चैन चढ़ा के तो आपने इसको सेट करना है। मैं अभी 1 मिनट टी बिल्कुल बराबर कर लेना यहाँ पे कट के हिसाब से, और आपने टाइमिंग को चेक करना है। मैं आपको बताता हूँ, 1 मिनट मुझे सेट करने दें पहले, तो मैं आपको अभी चेक करवाता हूँ कि क्या सीन है इस टाइमिंग का। तो ये देखें टी यहाँ से बिल्कुल सीधा हो गया। और आपने ये दाने वाली चीज़ें जो टाइमिंग चैन की कड़ी वगैरह है इसको बिल्कुल सीधा करना है। तो अगर आपको समझ नहीं आई तो आप हल्की सी वीडियो बैक करके देख सकते हैं। तो बाकी अभी टाइमिंग चैन के गरारी वाले नट ऐड करते हैं। मैग्नेट अभी लगा हुआ है, ताकि हमने इसलिए पहले टाइमिंग चैन की टाइमिंग सेट की है, क्योंकि मैं चैसी में देर हो जानी थी चैसी फिट करने में, तो हमने इसलिए फिर इसको ऐसे ही फिट कर दिया। अभी फिर यहाँ पे ये ठीक है, नीचे से पहले चेक करते हैं, ये भी वर्किंग ठीक है। यहाँ से टाइमिंग चैन की हल्की सी लूजिंग है, लेकिन वो मैं चेक करता हूँ पहले। नीचे वाली साइड जो है वो लूज़ है, वो मैं आपको बताता हूँ इसमें क्या रीज़न है। तो आपके सामने है, ऊपर वाले ठीक है, नीचे वाली देखें किस तरह लूज़ फिर रही है, अंदर घूम रही है लूज़। तो इसको भी चेक करते हैं। फ़िलहाल अभी इसको थोड़ा सा फोकस करते हैं इस पॉइंट पे। तो अब ये गोल टिक्की लगा दिया हमने। तो जो टाइमिंग चैन की लूजनेस है वो बताता हूँ, उसका रीज़न क्या है वो मैं अभी फ़िट करता हूँ पहले, फिर इसको स्टार्ट करूँगा। अगर आवाज़ ख़त्म हो तो ठीक है, नहीं तो फिर उसकी लूजनेस की जो रीज़न है वो मैं आपको बताऊँगा। तो अभी चैसी वगैरह वैसे ही चैसी को हमने आपने स्मथ बॉन्ड सिलिकॉन कोई चीज़ ऐसी लगानी है ताकि लीकेज ना हो, इससे इसका रबड़ का रिंग बन जाए। सिलिकॉन लगाएंगे या फिर स्मथ बॉन्ड लगाएंगे तो उससे ये होगा कि आपका जो साइड वाला कड़े का है ना रिंग बन जाएगा, तो उससे लीकेज की प्रॉब्लम नहीं होगी। तो अभी आपने बिल्कुल परफेक्ट जो निशान है मतलब नट वाली जगह है, आपने उसको बिठा के आपने कोई पेचकस लेके नट टाइट करने, हल्के से चूड़ी लगा के, तो आपने फिर बाद में चोट लगानी है ताकि ये बिल्कुल परफेक्ट अपनी जगह पे बैठ सके। तो बैठने के बाद आपने इसको टेप वगैरह या हैमर किसी चीज़ से भी टाइट करना है ताकि ये खुले ना। दोबारा खोलने का मकसद ये नहीं है कि खुले ही ना, लेकिन इसका मकसद यही है कि आपको बता रहे हैं ऑटोमेटिक नहीं ना खुले, लूज़ भी ना हो, इतना को ज़ोर लगाना है कि दोबारा आप खोल सको नट को। तो नट बिल्कुल ओके हो गए अभी चेक। जैसे कि अभी बाइक बिल्कुल रेडी हो गया है, तो अभी इसको मैं प्रॉपर मैंने स्टार्ट किया, तो मैं आपको इसका साउंड सुनाता हूँ। फर्स्ट मैंने मैग्नेट टापा और मैग्नेट बाद लगा दिया था, मैंने वो आपको चेक नहीं करवाया। लेकिन अब बाइक के मैंने सिलेंसर का प्रॉब्लम था, वो सिलेंसर का प्रॉब्लम सॉल्व किया। उसके बाद अभी मैं आपको साउंड चेक करवाता हूँ कि साउंड कैसा है। तो जैसे कि आपने साउंड सुना, बिल्कुल ज़बरदस्त साउंड हो गया। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी? उम्मीद करता हूँ कि वीडियो अच्छी लगी होगी। लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब के साथ मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।